अभी बेटर है, पहले से ठीक है? बहुत ज़्यादा बेटर हूँ। मैम आपने ट्रीटमेंट लिया था यहाँ पे, जी तो आपका क्या प्रॉब्लम था बताएंगे? सर्वाइकल का इशू बहुत ज़्यादा था, मेरा दोनों ही हाथ एकदम उठना बंद हो चुका था। एग्जैक्टली। और फिर डॉक्टर रविकांत के पास मैं आई और पहले सेशन से थोड़ा थोड़ा आराम मिला, सेकंड सेक्शन में वो एकदम ही थोड़ा सा बिल्कुल रह गया प्रॉब्लम मेरा, और थर्ड सेक्शन में आज मुझे बहुत ज़्यादा आराम मिल गया। अभी बेटर है, पहले से ठीक है? बहुत ज़्यादा बेटर हूँ। ओके मैम, थैंक यू।